जय श्री राम दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। CNC बालाजी ज्ञान केंद्र में आपका हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ एक छोटा सा पॉइंट है, पर वो इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, तो आज मैं आपको ये बताऊँगा कि हमारी मशीन में एक ऑयल गिरता है। ठीक है, वो हमारा होता है 68 नंबर गेयर ऑयल। ठीक है, तो वो ऑयल गिरता कहाँ से है? क्योंकि लुब्रिकेंट ऑयल, क्योंकि जब तक अगर इसमें ऑयल नहीं होता है तो हमारी मशीन ये चलते नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके जो अंदर रोड होती है जिससे चलती है मशीन, हमारी आगे पीछे होती है, वो लोहे की होती है। इस पे ये तेल से चलती है हमारी। तो आइए चलते हैं, मैं बताता हूँ कि उसमें तेल कहाँ से डलता है और कितना लुब्रिकेंट ऑयल हमारा होना चाहिए। तो चलते हैं अपने जहाँ पे हमारा वो लगा हुआ है। तो भाई ये हमारा लिखा हुआ है यहाँ पे एक्सक्लूसिव लुब्रिकेशन यूनिट। ठीक है, मॉडल ELU 2700। तो क्या है हमारा ये, अब यहाँ पे तेल हमारा ख़त्म होने वाला है। ये मैक्सिमम लेवल है, मैक्सिमम लेवल यहाँ तक हमारा लेवल होना चाहिए ऑयल का। ठीक है, तो सबसे पहले हम इस ढक्कन को खोलते हैं। ठीक है, जैसे मैंने ढक्कन खोला और उसके बाद में देखो ये यहाँ से आप देखोगे तो इसमें फ़िल्टर लगा हुआ है। ठीक है, और इस प्रकार इसमें तेल डलेगी। फ़िल्टर इसे लगा रखा है ताकि इसमें कचरा ना जाए। तो हमारा ये तो ये भाई हमारा ऑयल है, ये मैंने पहले से इसमें भर रखा है कैन में। तो इस प्रकार मैं इसमें धीरे धीरे इसमें ये ऑयल डालूंगा। ठीक है, तो इस प्रकार भाई लुब्रिकेंट ऑयल मशीन में डालें। तो भाई ध्यान से देखना मेरी वीडियो को, क्योंकि जो भी मैंने सीखा है वही चीज़ें मैं सब आपको बता रहा हूँ, ताकि मान लो अगर आप कहीं भी नई जगह जाते हो, कोई आपसे पूछे बी और ऑफसेट क्या होता है, जेड एक्सिस क्या होती है, एक्स एक्सिस क्या होती है, कौन सा लुब्रिकेंट ऑयल इसमें डलता है, तो हमारा भाई इसमें 68 नंबर ऑयल डलता है। इस पर ध्यान है ना, गेयर ऑयल 68 नंबर। ठीक है, और एक हमारा कटिंग ऑयल गिरता है, वो कटिंग ऑयल हमारा पानी में मिक्स होता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें, क्योंकि भाई देखो मैं तो ये चाहता हूँ, मानो कि अगर आप कहीं इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, कोई आपसे पूछे कि आपने कभी CNC मशीन चलाई, अगर चलाई भी नहीं होगी, अगर आप मेरी वीडियो भी देखेंगे तो उससे आप धीरे धीरे समझ जाएंगे किस चीज़ को क्या बोलते हैं, और आप आसानी से जाके मशीन वहाँ पे चला सकते हो। तो आपको अच्छा खासा पैकेज मिल जाएगा स्टार्टिंग में ही। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। ठीक है, तो इसमें मेरी कैन में ऑयल कम था, तो इसलिए मैं इसमें कचरा आ रहा था तो मैंने नहीं डाला। ठीक है, तो अब ये मेरा यहाँ तक लेवल आ गया है। ये मैंने इसको बंद कर दिया। ठीक है, और अब आपको ये दिखाता हूँ कि इसका वेस्ट ऑयल निकलता कहाँ पे है। ठीक है, तो अब आप देखना इसमें ये हमारी एक लोहे वाली रोड है। ठीक है, ये वाली रोड जो सामने आपको चमक रही है, बिल्कुल सामने यही रोड हमारी चलती है। तो ये सब चीज़ें हमारी तेल से ही चलती हैं, क्योंकि अगर तेल नहीं चलेगा तो ये सब चीज़ें खराब हो जाएंगी हमारी। ठीक है, उसके बाद जब वहाँ से हमारा तेल यूज होने के बावजूद जो निकलता है वो यहाँ से निकलता है, तेल हमारा वापस निकल जाता है। तब लिखा है ना वेस्ट ऑयल कलेक्टर, तो हम उस तेल को यहाँ पे कैन लगा के रखते हैं। कैन हमेशा अपने लगा के रखें, ताकि आपको जो बचा हुआ तेल है, वेस्ट ऑयल है, वो आपको किसी भी अदरवाइज में काम आ जाएगा। ठीक है, तो वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जय श्री राम।